हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नई नई वीडियोस देखने के लिए। छुई मुई का पौधा कई रोगों को जड़ से खत्म कर सकता है। छुई मुई का पौधा नमी वाले स्थानों में ज्यादातर पाया जाता है। इसके छोटे पौधे में अनेक शाखाएं होती हैं। इसका वानस्पतिक नाम माइमोसा पुदिका है। संपूर्ण भारत में होने वाला यह पौधा अनेक रोगों के निवारण के लिए उपयोग में लाया जाता है। इसके पत्ते को छूने से ये सिकुड़ कर आपस में सट जाती हैं। इस कारण इस लजोली नाम से भी इसे जाना जाता है। इसके फूल गुलाबी रंग के होते हैं। छुई मुई का पौधा एक विशेष पौधा होता है। इसके गुलाबी फूल बहुत ही सुंदर होते हैं और पत्तों को छूते ही ये मुरझा जाते हैं, इसलिए इसे छुई मुई भी कहते हैं। तो आइए हम जान लेते हैं छुई मुई के पौधों का औषधीय गुण। छुई मुई के पौधे के औषधीय उपयोग जो आपको बहुत सारे रोगों से लड़ने में सहायक होगा। पहला, खांसी में आराम। अगर खांसी हो तो छुई मुई पौधे के जड़ के टुकड़े के माला बनाकर गले में पहन लेने से आपका जो खांसी है वह जड़ से खत्म हो जाएगी और गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके अलावा इसकी जड़ घिसकर शहद में मिलाएं और इसको चाटने से या फिर वैसे ही इसकी जड़ चूसने से खांसी ठीक हो जाती है। इसकी पत्तियां चबाने से भी गले में आराम मिलता है। दूसरा फायदा, मधुमेह रोगियों के लिए यदि छुई मुई की 100 ग्राम पत्तियों को 300 ml पानी में डालकर काढ़ा बना लिया जाए तो ये काढ़ा मधुमेह के रोगियों के लिए एक रामबाण औषधि होगा। तीसरा, दस्त रोगियों के लिए छुई मुई की जड़ों का चूर्ण 3 ग्राम दही के साथ खूनी दस्त से ग्रस्त रोगी को खिलाने से दस्त जल्दी बंद हो जाते हैं। वैसे डोंगी आदिवासी मानते हैं कि जड़ों का पानी में तैयार काढ़ा भी खूनी दस्त को रोकने में कारगर होता है। चौथा, बवासीर वाले रोगियों के लिए छुई मुई की जड़ और पत्तों का पाउडर दूध में मिलाकर 2 बार लेने से बवासीर रोग ठीक होता है। पत्तियों के रस को बवासीर के घाव पर सीधे लगाने से घाव जल्दी सूख जाता है और अक्सर होने वाले खून के बहाव को रोकने में मदद करता है। बवासीर के रोगियों के लिए भी ये बहुत ही अच्छी दवा है। दोस्तों, यदि आपको कहीं पर ये छुई मुई का पौधा मिल जाए तो इसको आप अपने घर में जरूर लगा लें, क्योंकि ये इतने सारे रोगों से फायदा देता है। आज की जानकारी यदि आपको पसंद आए तो इसको अधिक से अधिक लाइक और शेयर करना ना भूलें और इसी प्रकार की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।